हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो हमें शॉप्सी की तरफ से एक और पार्सल रिसीव हो चुका है जो कि है 111 का। और इसमें हमने मंगाई थी हमारे गधे सॉरी मतलब मेरे प्यारे से भाई के लिए टी शर्ट जो कि है ब्लैक कलर की। उसको ब्लैक कलर पसंद है तो उसने इसीलिए उसने ब्लैक कलर में ही मंगवाई थी। और इसके फैब्रिक की बात करें तो इसका फैब्रिक काफ़ी सॉफ्ट था और उसको तो ये टी शर्ट पसंद आ गई थी। लेकिन हाँ, अगर आप ऑर्डर करना चाहो तो आप भी ऑर्डर कर सकते हो। अगर अब 1 रुपीज़ वाली सेल आएगी तो मैं आपको अपडेट कर दूँगी। हाँ, और अगर आपने ऑर्डर करने के बाद इसमें कोई साइज़ या फिर कलर इशू आए तो आप 3 डेज़ में इसको रिटर्न भी करा सकते हो।